Alright guys, and it was trending. Yes, it was trending. And what was the trend? What? छोटी बच्ची हो क्या? ये ट्रेंड कर रहा था क्योंकि टाइगर श्रॉफ ने कहीं बोल दिया था छोटी बच्ची हो क्या? लोग कह रहे हैं टाइगर श्रॉफ से ज्यादा तो उसका ये फुद्दू डायलॉग हो गया है। छोटी बच्ची हो क्या? समझ नहीं आता कि साथ रहो। This thing is having a huge meme potential. I mean, मतलब मैच चल रहा है, आखिरी ओवर है, डिसाइडिंग पॉइंट है और पंत अपनी टीम को वापस बुला रहा है। तो क्या कहेंगे? छोटी बच्ची हो क्या? Anyway, leave that. We're gonna talk about it more. But yes, the visit of Boris Johnson. It was good. It was really good. हर भारतीय को बड़ी प्रसन्नता हुई जब उसने कहा कि मैंने मेड इन इंडिया वैक्सीन लगाई है। वाह वाह क्या बात है। I have the Indian jab in my arms and a power of good it did me. So many thanks to India. But hold on for a second. Did you take the certificate? No, it was good. It was good for our country. और ये जो बोरिस जॉनसन का विजिट था ना, लोगों ने कहा यार थोड़ी सी ट्रम्प की याद आ गई। इंडिया फ्रेंड। पर बोरिस जॉनसन 101% ट्रम्प से ज्यादा स्मार्ट है, बिकॉज उसने सचिन तेंदुलकर नहीं बोला, ट्रम्प वाला लगा ना। फ्रॉम सचिन तेंदुलकर। छोटी बच्ची हो क्या? उसने I felt a bit like Sachin Tendulkar. अच्छे से बोला। फ्रॉम सचिन तेंदुलकर। I felt a bit like Sachin Tendulkar. एंड या ट्रम्प मिस मिस्टर बच्चन आए, उसने बच्चन साहब का भी नाम लिया। My face was about as ubiquitous everywhere as Amitabh Bachchan. Also, he said so many great things about our country. We all were actually enjoying that talk. We've agreed to work together to meet new threats across land, sea, air, space, and cyber, including partnering on new fighter jet technology, maritime technologies to detect and respond to threats. And he paid a visit at the Bulldozer. उसको भी चढ़ा दिया। मतलब सच में छोटी बच्ची हो क्या? We gonna talk about Boris Johnson more, but yeah, this is the important thing, and we have to say to Mr. Akshay Kumar. मतलब सच में छोटी बच्ची हो क्या? ऐड करते हैं क्यों अगर सॉरी बोलना पड़े तो? Apology आई है। Okay, finally that Vimal controversy is over. I mean, is it over? I don't think so. अक्षय कुमार साहब ने ट्विटर पे कहा है, I am sorry, गलती हो गई। और उन्होंने इस पूरे ट्वीट में कुछ ऐसी बातें कही है जिस पर लोगों ने फिर से ऑब्जेक्शन ले लिया है। उन्होंने कहा कि मैंने पहले कभी तंबाकू ब्रांड को इंडोर्स नहीं किया, ऐसा नहीं है, ये क्या है? झूठ बोलो झूठ बोलो झूठ बोलो। और ये थोड़ा और पीछे जाओ, ये देखो सुट्टा मार रहे हो सर, थोड़ी तो शर्म करो बाबू भैया, इससे बड़ा झूठ हमने नहीं सुना। बट वी अप्रिशिएट दिस स्टेप ऑफ हिम। बट कौन नया खिलाड़ी आया है? जस्ट थिंक अबाउट मिस्टर अजय देवगन एंड शाहरुख खान। मगर क्यों? मैंने तेरा क्या बिगाड़ा था? इन्होंने कहा कि देखो अभी तो मैंने ऐड कर दिया, उसका पैसा मैं ले चुका हूं, ये थोड़ा चलेगा, उसके बाद मैं नहीं करूंगा। पर ये दोनों कितना ठगा हुआ महसूस कर रहे होंगे, मतलब आगे स्वाद। और अगर आप मेरी मानो तो ये पान मसाला वगैरह मत खाओ, वैसे भी इधर उधर पिचकारियां मारते रहते हो, गंदगी होती है। और अगर आप मोदी जी के फैन हो तो सोचो, स्वच्छ भारत, कम ऑन, जब 500 रुपए का पेट्रोल डलवा सकते हो तो मोदी जी के लिए पान मसाला खाना नहीं छोड़ सकते। वेदर यू आर मोदी जी फैन और नॉट, बट लीव दैट्स नॉट अ गुड हैबिट एट ऑल। करो भाई, बंद करो। But yeah, all is well if end is well, but still I can't understand this advertisement of pan masala. वैसे तो हम खून बहा देंगे झगड़े में, दंगे फसाद में, लेकिन अगर कोई खून देने की बात कहे तो हमारा खून सूख जाता है। खून का रिश्ता ना सही, इंसानियत का रिश्ता तो है खून। कहाँ की बात को कहाँ घुसा के क्या कर रहे हो यार? साथ रक्तदान कीजिए, राष्ट्रीय पान मसाला, स्वाद में सोच। मतलब अनु कपूर साहब, छोटी बच्ची हो क्या? Okay guys, before buying anything, the first thing will comes in your mind that it's too expensive. पर आपको ऐसा नहीं लगेगा। You can save while shopping. मतलब शॉपिंग करते करते भी आप बचत कर सकते हो। कैसे? बताता हूँ। Yeah, India's biggest cashback app funded by Mr. Ratan Tata. While using this, आपको 30% से ज्यादा cashback तो मिलता ही मिलता है। You can use coupon codes and sale discounts more than 1500 websites like Amazon, Ajio, Myntra, and so many more. So you don't need to download 10 apps or 100 apps. Just download Cash Karo, and that app will do everything for you. और Cash Karo का cash real cash होता है. You can transfer it to your bank or you can convert into
Amazon voucher. And above all, guys, Cash Cow is giving you 75 on 150. आप कोई भी चीज 150 की लेते हो और you will instantly get 25 rupees of bonus. And also you will get 50 rupees of reward on your Amazon voucher. मतलब एकदम सही डील है यार, कौन यूज करता है? I also saved so much of money. And the link is the description section. You can download it from there or you can download it from the Play Store or App Store. And if you use this code, you will get the bonus of 25 rupees. All you need to do is select your favorite website, tap the orange button. Cash Cow will take you to that particular website. Now shop normally, add product to your card and make the payment. Really simple. Now check my earning section and now you can transfer this whole amount to a bank account or you can convert it into Amazon voucher. And also you can win the giveaway. Just use Satya25 the code and one lucky winner can win Echo Bluetooth speaker. Also 5 lucky winners will get 1000 rupee worth of Amazon voucher. तो करना! So after this mysterious pan masala ad, let's talk about Boris Johnson. और कितना विकास चाहिए उसको बुलडोजर पे चढ़ा दिया. इसको रोजगार मानेंगे कि नहीं मानेंगे? And yeah, just check out this development, no development, development, no development. ये आने के पहले पर्दे लगाए और हटाए थे. अब बात करेंगे इसके बारे में, लेकिन सबसे बड़ी बात इन्फ्लेशन गाइस. यस, इन्फ्लेशन. ओके, दिस कंपैरिजन डन बाय द शिवसेना लीडर प्रियंका चतुर्वेदी एंड इट वाज लाइक 2014 में क्या था और 2022 में कितना दाम बढ़ गया है. सबके दाम बहुत बड़े, चेक तो करो. राइट नाउ द कॉस्ट ऑफ मिल्क इज 39.5% हायर. सरसों का तेल 95.7% बढ़ गया है. इफ यू आर लिविंग इन अ रेंटेड हाउस, जस्ट चेक आउट द रेंट ओवर देयर. ओवरऑल 46.1% रेंट बढ़े. दिस डेटा इज कमिंग फ्रॉम अ लीडर ऑफ अपोजिशन. प्रियंका चतुर्वेदी जी ने बताया है. वैसे विपक्ष बहुत कम सुनाई देता है. वैसे अगर आप हॉस्पिटल की बात करें 71.6% हायर. सो या देयर वाज अ कंपैरिजन बिटवीन 2014 एंड 2022. बट व्हाई यू थिंकिंग अबाउट इट? तुम लोगों को क्या है, बस क्रिकेट देखो, क्रिकेट क्रिकेट क्रिकेट. मगर क्या याद रखना कि तुम सब जहां क्रिकेट देखते रह जाओगे वहां तुम्हारे देश के नेता देश बेच चुके होंगे. द मैच ऑफ चेन्नई वर्सेस मुंबई एंड द लास्ट 4 balls. एक बॉल महेंद्र सिंह धोनी. मतलब इतने रन चाहिए थे और मतलब धोनी ने ट्रू गोल्ड. आखिरी गेंद डिसाइड करेगी. उल्टा से गेंद थी, शॉट या अच्छा चौका. मगर क्यों? मैंने तेरा क्या बिगाड़ा था? I don't care if Chennai will win the IPL or not. इस मैच को देख के मजा आ गया सारे चेन्नई फैंस को. लोग ये भी बोल रहे हैं अगर आप पॉइंट टेबल में चेन्नई को देखोगे तो आप ऐसे ही रहोगे. But this is so hard to digest that Mumbai Indians lost 7 matches in a row. अंबानी जी को कितना गुस्सा आ रहा हुआ यार. हम घर में घुस के मारेंगे. And yeah, there are so many historic things are going on, including this call of Pant. This is not good. This is not good. This is not. लोगों ने बोला क्या कर रहा है भाई, गली क्रिकेट थोड़ी चल रहा है जो तो टीम को बीच मैच से बाहर बुला रहा है. छोटी बच्ची हो क्या? पर कुछ भी को दिस अंपायर क्या जाता है इसका अगर ये बोल देता कि यार थर्ड अंपायर से चेक कर लो नो बॉल है कि नहीं है, पर इसने नहीं किया. एंड या आफ्टर क्रिकेट लेट्स टॉक अबाउट द बॉलीवुड एंड वी ऑलवेज सेड दिस थिंग. साला हिंदुस्तान में जब तक सलीमा है लोग चूतिया बनते रहेंगे. इस बार नहीं है क्योंकि इस बार एक बहुत बड़े एक्टर का बर्थडे था, मिस्टर मनोज बाजपेयी. यस्टरडे इट वाज हिज बर्थडे और बहुत अच्छी बात कही इन्होंने. इंसान को क्यों नहीं आती शर्म है जब वो बंदूक दिखाकर पूछता है कि क्या तेरा धर्म है. इन्होंने भी बहुत अच्छी बात कही. तो नस्लों का करे जो बंटवारा, रहबर वो कौम का ढोंगी है. Right now the situation is like that. We are discussing something else. वो सब बातें आप जानते हो कि क्या डिस्कशंस चल रही है, किसने क्या फेंका, किसने कब क्या रिएक्ट करा, क्या हुआ क्या नहीं हुआ. ये सब नॉन प्रोडक्टिव इशू मत सोचो. मतलब छोटी बच्ची हो क्या? Finally check out this video guys. I mean we really need that. I think so. जब मेरा ईद होता है या खाना खाना आता है, जब इनका दुर्गा पूजा जाता है तो हम लोग कब से दिन करने आता है उसको. अभी हमने इसी पार्क में छठ मनाया. पार्क में छठ मना था और यही पार्क में नमाज हो रहा है. And if you talk about movies, this week Jersey came and people are liking it. Also, Bhool Bhulaiya teasers, it's going good. आपने सबसे पहले घबराना नहीं है. Let's see. पर बहुत सारे लोगों को डाउट है कि यार कार्तिक आर्यन will ever recreate the magic of Mr. Akshay Kumar. Let's see. अंतिम सांस ले रही है.
And one of the biggest movie of this year, KGF, is still roaring and earning. And before I go, all those people who are actually, जो थोड़े मोटे हो रहे हैं, बच्ची से सीखो तुम. मैं सुबह 3 बजे उठती हूँ, 3 बजे से 7 बजे तक मैं प्रैक्टिस करती हूँ, फिर मैं स्कूल जाती हूँ, फिर मैं वापस आती हूँ 2 बजे, फिर मैं रेस्ट लेती हूँ, फिर मैं शाम को 4 से 8 बजे 9 बजे तक प्रैक्टिस करती हूँ. 5 साल की उम्र में उसने 6 पैक्स ऐप डेवलप करना शुरू कर दिया था. I mean, just want to salute to her. Gold of this week. सर, ये तो गोल्ड है. It's great to have this kind of a mentality for fitness. It's great. But guys, do not fat shame people. नहीं, मोटे लोगों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए. वो मोटा आदमी पतला हो जाता है. So many people are fat shaming Rohit Sharma like this. No, not cool at all. I mean, fat people are also gold. I mean, look at this gold. Our most favorite guy. देख, अभी चेक करना, ऐसे थप्पड़ खाया है, अब ये बताएगा कि सच्चाई क्या थी. तुम्हें शर्म है? कुछ शर्म आया है? सच्चाई बता दी. अब इस लड़की को उसी के पास छोड़ाएगा. क्या दिल है लौंडे का? तुम तो बड़े हैवी ड्राइवर हो भाई. And finally, let's end with the dance of the great guy. I think you will remember him. Okay, so thank you so much for watching the show, guys. Like, follow, subscribe. So now sexy रहो मेरे फैंस, मेरी जान. And yeah, मतलब एक बार फिर से सुन लेते हैं लूप में, मजा आ रहा है. छोटी बच्ची हो क्या? छोटी बच्ची हो क्या? छोटी बच्ची हो क्या? What the fuck is going on here?